तो हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि हम लोग कैसे नियॉन साइन बनाते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोगों ने नियॉन को कट कर साइज में कट कर रख लिया है और उसके बाद हम लोगों ने फिर सोल्डरिंग स्टार्ट कर चुके हैं। तो हर पीस में धीरे धीरे सोल्डरिंग करना पड़ता है। फिर उसके बाद हम लोग को उसको तार को ज्वाइन करना पड़ता है, उसके बाद चिपकाना पड़ता है। तो हम लोगों ने भी धीरे धीरे चिपकाना शुरू कर दिया है और पूरा प्रोसेस आपको A to Z बताएंगे कि मतलब आप सीख सकते हैं अपने खुद से घर बैठे बैठे। और उसके पीछे जो दिख रहा है आपको डिज़ाइन, वो हम लोगों ने मोबाइल से डिज़ाइन बनाया था। उसके बाद उसको प्रिंट करवाया था 2 कापी, किसी भी जीरोक्स का मतलब दुकान से हो सकता है। उसके बाद उसको निकलवा कर और आप उसको पीछे से चिपका देते हैं। एक्रेलिक शीट होता है, उसको पीछे चिपका के ऐसे और ऊपर से आप डिज़ाइन कर सकते हैं। तो आप नॉर्मल ही होता है, कुछ ज़्यादा कठिन काम नहीं होता, मेहनत काम होता है, बस थोड़ा टाइम लगता है। और देख सकते हैं इसमें फेविक्विक से हम लोगों ने चिपकाया है, इसको धीरे धीरे चिपकाते हुए। और इसमें टाइम टेकिंग बहुत प्रोसेस है। अब लोग सोचते हैं कि बहुत जल्दी बन जाता है, तो इसमें बहुत टाइम लग सकता है। आप खुद से सीख के, घर पर सीख के आप ऐसे अपने आसानी से बिजनेस बना कर सकते हैं। तो आप जाकर किसी दुकान वाले से अप्रोच कर सकते हैं, उसके लिए बना सकते हैं। और आपको पूरा मतलब इसके बारे में सीखना है, कैसे क्या क्या सब कुछ होता है, तो उससे रिलेटेड भी हम आपको गाइडेंस दे देंगे। आप हमारे इंस्टाग्राम से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पेज हम लोग का फायर्स नियॉन, जाकर आप कॉन्टेक्ट कर लेना और हम लोग आपको A to Z पूरा डिटेल दे देंगे। तो अभी हम लोग इस पर ड्रिल करेंगे, जो एक्रेलिक उसमें ड्रिल करके उसके अंदर वायर क्रॉस करेंगे। उसके बाद उसको चिपकाना शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ड्रिल करने के बाद ही हम लोग वायर चिपकाते हैं। और फेविक्विक को ऐसे चिपकाना चाहिए जिससे मतलब कि कोई ज़्यादा ग्लू इधर उधर ना फैले और फिनिशिंग साथ रहे, जिससे देखने में अच्छा लगे। और ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं पिंक, यूज़ करते हैं ग्रीन, यूज़ करते हैं और वार्म वाइट। ये कलर बहुत बेस्ट होते हैं, देखने में भी अच्छे लगते हैं और हम लोग भी ज़्यादा ये कलर यूज़ करते हैं। तो हम लोगों ने देख सकते हैं पूरा प्रोसेस। अगर आपको पूरा ट्रेनिंग लेना है पूरा हर एक चीज़ के बारे में, नियॉन साइन के बारे में, तो आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। हम लोगों ने आपको पूरा ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे, सामान कहाँ से लाना है, कैसे बनाना है, कैसे कम बजट में 2 से 5 हज़ार के अंदर, मान लो 1 हज़ार के 2 हज़ार के अंदर ही बन सकता है एक नियॉन साइन। सीख सकते हैं सब कुछ लेकर। तो बना